Good morning, second class students. How are you? Feeling good? Very nice. It's your study time now. And open your mathematics student's book. Mathematics student's book. And today you have to open page number 12. First of all, you have to write date. Then homework. Building and reading numbers up to 200. Beta, you have already written counting 101 to 200. And today we are going to do exercise related to counting. While sitting in the mathematics class, Kala and Bhuvan are discussing biggest and smallest number. This is Kala and this is Bhuvan. And they are discussing about biggest and smallest numbers. Bhuvan, do you know which is the biggest two-digit number? Bhuvan, आपको पता है सबसे बड़ा two-digit का number कौन सा है? Yes, it is 99. आपको पता था? सच्ची सच्ची बताना, आपको पता था? चलिए, अगर नहीं पता था, तो answer है 99. सबसे बड़ा two-digit का number क्या है? 99. Beta, yesterday I have discussed with you that if you are seeing this type of block, it means there are 10 boxes in each block. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 and 90. It's 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98 and 99. 99 is the biggest two-digit number, means 99 सबसे बड़ा two-digit में लिखे जाने वाला number है. बाकी सारे number 99 से छोटे हैं. अगर हम two-digit में किसी number को लिखें, तो 99 सबसे बड़ा number है. उसे बड़ा कोई number नहीं लिखा जा सकता. अगर हम, for example, 51 लिख रहे हैं, 21 लिख रहे हैं, 71 लिख रहे हैं, तो ये सारे 99 से छोटे हैं. Do you know which is the next bigger number? क्या आपको पता है इससे बड़ा अगला नंबर कौन सा है? 99 से बड़ा क्या कोई नंबर हो सकता है? Yes, we can add 1 to 99 and get the next bigger number. It is 1000. हाँ, अगर हम 99 में एक नंबर ऐड कर दें तो वो 100 हो जाता है और 100 99 से बड़ा है. But 100 क्या है बच्चे? 3 डिजिट का नंबर है. 99 में अगर हम 1 प्लस कर देते हैं, then answer will be 100. 100 is bigger than 99, but it is written in 3 digits. Let's see. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 1, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 plus 1. Yani 100. Look here. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 and 100. And this is one block. That shows 100. अगर आपको ऐसा कोई block दिखे, पूरा का पूरा complete, it means it is 100. Kala, I found out something interesting. 100 is the smallest digit number. अब ठीक है, 99 हमारा biggest two-digit number है और 100 जो है वो smallest three-digit number. Three-digit में हम कोई भी number लिखें बच्चे, 100 जो है वो सबसे छोटा number रहेगा. इसके बाद हम three-digit में कोई भी number लिखें, वो 100 से बड़ा ही होगा. Yes, but Bhuvan, can there be a two-digit number which is bigger than 99? हाँ Bhuvan, वो तो ठीक है, 100 है, but क्या कोई two-digit का number है जो 99 से बड़ा हो सकता है? ऐसा हो सकता है? 99 के अलावा अगर हम कोई भी two-digit का number लिखें, तो वो 99 से बड़ा हो सकता है? No, never. Bhuvan, no, the smallest three-digit number follows the biggest two-digit number. Bhuvan ka answer kya hai? No, nahi, aisa nahi ho sakta hai. Jo sabse chota three-digit ka number hai, wo sabse bade two-digit number ke baad likha jata hai.
अंडरस्टूड बेटा. देन ओपन नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 13. बिल्डिंग नंबर्स अप टू 200 तक के नंबर्स आज हम लोग पढ़ेंगे. नाउ लेट्स लर्न अबाउट द नंबर्स आफ्टर 100 तक हमने फर्स्ट क्लास में बहुत पढ़ लिया. अब आगे हम पढ़ेंगे 101 से आगे के जो नंबर्स हैं वो. और मैंने आपको समझा दिया, अगर आपको इस तरीके का ब्लॉक दिखता है इट मीन्स 100. काउंट द ब्लॉक्स एंड राइट द नंबर्स. यहाँ आपको सिंपल सा ब्लॉक्स को काउंट करना है और इसके मैं आप बता चुकी हूँ 100 है. वंस टेंस हंड्रेड्स. बच्चे हम लोग जब लिखते हैं, हम काउंट करते हैं, वी ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम वंस. वंस टेंस हंड्रेड. वंस हमारा अकेला नंबर होता है. टेंस में 10 नंबर प्लस या 10 नंबर से आप मल्टीप्लाई मान के चलो कि हम उस नंबर को 10 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं. टेंस में जो भी नंबर है यहां पर वो आपको यहां लिखना है टेंस के नीचे. देन नेक्स्ट इज 100. यहां 100 के नीचे जितने भी 100 हैं वो आपको यहां लिखने हैं. आज का जो आपका एक्सरसाइज है उसमें आप ये सीख लो कि वंस के नीचे जितने ब्लॉक लिखे हैं वो आपको यहां वंस के नीचे लिखना है. टेंस के नीचे जितने ब्लॉक्स हैं वो आपको टेंस के नीचे फिलअप करना है. और 100 के नीचे जितने ब्लॉक्स हैं आपको यहां पर फिल करना है. जैसे फर्स्ट एग्जाम्पल है बेटा, ये 100 टेंस के नीचे यहां कुछ नहीं है और वंस के नीचे 1 लिखा है. मीन्स 101 है. यहां हम 100 के नीचे 1 लिखेंगे और टेंस में कुछ नहीं है तो 0 और वंस में 1 है तो 101. सेकेंड एग्जाम्पल देखिए, वंस के नीचे 1, 2, 3, 4, 5 ब्लॉक्स हैं तो यहां पर आप 5 लिखोगे. टेंस के नीचे फिर कुछ नहीं है तो टेंस में 0 लिखेंगे. 100 के नीचे 1 ब्लॉक है मीन्स 100, 105. नेक्स्ट, वंस के नीचे कुछ नहीं है मीन्स वंस में हम 0 लिखेंगे. टेंस के नीचे ये एक ब्लॉक में मैंने आपको बताया था 10 बॉक्सेस हैं, 10 है ये, लेकिन यहां 10 नहीं लिखना है आपको. यहां आपको सिर्फ 1 लिखना है, 0 आगे लिखी जाएगी ऐसे 0, 1. 100 में 1 है, 110 आपको लिखना है, 110. गॉट इट बेटा. नेक्स्ट, टेंस में यहां वंस में यहां कुछ नहीं लिखा है. टेंस में देखते हैं 10, 20, 30, 40 and 50. 100 और यहां पर ये 100 है. इट मीन्स 100 कितना था ये 10, 20, 30, 40, 50, 150. टेंस की जगह 0 लिखेंगे, यहां 5 लिखना है और यहां 1 लिखना है, 150. यहां पर आपको ये वंस टेंस हंड्रेड करके कुछ नहीं लिखना है, सीधा आगे आंसर लिखना है, जो यहां लिखा है वही आगे लिखना है एक साथ. नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 14. यहां आपको सेम उसी तरीके से नंबर्स को ब्लॉक्स को काउंट करना है और यहां आंसर लिखना है. साथ में आपको नंबर नेम भी लिखने हैं. पेज नंबर 15. सिंपल काउंटिंग है बेटा. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 119, 120, 121, 122. इसके बाद जो भी आता है वो आपको लिखना है. लिखोगे, रिमेम्बर वन थिंग, वेन एवर यू आर राइटिंग यू हैव टू स्पीक अप. अगर बोल लोगे नहीं तो लिख नहीं पाओगे बेटा. लिख भी लोगे तो आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे. इट्स नेसेसरी, इट्स अ कंपल्सन, यू हैव टू स्पीक वेन एवर यू आर राइटिंग. नेक्स्ट, नंबर नेम्स. वैसे ये नंबर मैं ऑलरेडी आपको करवा चुकी हूँ नोटबुक में, बट हेयर यू हैव टू डू योर सेल्फ. नंबर नेम्स लिखिए. पेज नंबर 16. नंबर नेम को रीड आउट करना है जो नंबर नेम दिए हैं और आगे उसका न्यूमरल लिखना है. 104 है तो 104 को हम कैसे लिखते हैं. 129 कैसे लिखते हैं. 136 अपने आप लिखिएगा. सॉल्व द एक्सरसाइज योरसेल्फ. कंप्लीट द नंबर ग्रेड फ्रॉम 101 टू 200.
कलर द नंबर विच कलर छोड़िए लीव द कलर सिंपली आपको 101 से 200 तक काउंटिंग लिखनी है गॉट इट डू योर वर्क नीटली एंड ब्यूटिफुली बेटा अगर आपने 101 से 200 तक की काउंटिंग बोल बोल कर लिखी है देन दिस वर्क इज नॉट डिफिकल्ट फॉर यू जस्ट डू इट थैंक यू हैव अ गुड डे